بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. حضرات ذی وقار, محترم سامعین و سامعات, انسانی زندگی دو اہم بنیادی رشتوں کے ساتھ جڑی ہوئی ہے اور اللہ تعالیٰ نے ان دونوں ضرورتوں میں سے ایک کو اصل اور دوسری کو نسل قرار دیا ہے. جو رشتہ ہمارا ہماری اصل کے ساتھ ہے, اس میں ہمارے والدین اور ننیال اور ددھیال شامل ہیں, اور وہ رشتہ جو ہماری نسل کے ساتھ جڑا ہے, اس میں ہماری اولاد, ہماری اولادوں کی اولاد, یا پھر ہمارے بھتیجے اور بھتیجیاں یا بھانجے اور بھانجیاں, یہ ہماری نسل کے اندر شامل ہیں. شریعت اسلامیہ ہمیں اس بات کا حکم دیتی ہے کہ آپ کا تعلق آپ کی اصل کے ساتھ بھی ہو, آپ کی نسل کے ساتھ بھی ہو. نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عن التبتل, نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس بات سے منع کر دیا کہ انسان لوگوں سے کنارہ کش ہو کر رہے. لوگوں کے درمیان بھی رہنا ہے اور اپنے تعلقات جو اللہ نے بنا دیے ہیں, جو رشتے اللہ نے جوڑ دیے ہیں, ان رشتوں کی پاسداری, ان کی حفاظت, یہ ہر ایک پر لازم ہے. حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ, کہ لوگوں اپنے رشتے داروں کے بارے میں ڈرنا, اس کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا. لیکن جب انسان رشتوں کے تقدس کو کھو دیتا ہے, ان کی حفاظت نہیں کرتا, اور پھر دنیا کی دوڑ میں یا اپنے مقاصد کو, اپنی منزلوں کو کوئی اور رخ دے کر اپنی محبتیں, اپنی کوششیں, اپنی کاوشیں, اپنے دن رات, اپنی دھڑکنیں کسی اور کے نام کر دیتا ہے, تو پھر اللہ تعالیٰ ایک بات کرتے ہیں الہاکم التکاثر, لوگوں کثرت کے لالچ نے تمہیں غافل کر ڈالا. تم کثرت کے لالچ میں اتنا ڈوب گئے کہ تم غافل ہو گئے. تمہیں یہ لالچ ہے کہ تمہارے پاس مال ہو تو ڈھیروں ہو, اور مال جب ڈھیروں ڈھیر تم اکٹھا کر لیتے ہو تو اگلی تمہاری خواہش یہ ہوتی ہے کہ تم جیسا دنیا میں کوئی نہ ہو. تم اسی لالچ میں دن رات ایک کر کے بالآخر انسان کی خواہشات کا منہ زور گھوڑا, اس کی تان ٹوٹتی ہے تو ایک پیسے پر آ کر ٹوٹتی ہے. اور انسانیت نے اپنی بلندی کا معیار, اپنی کامیابی کا معیار اگر کسی چیز کو مقرر کیا ہے تو وہ پیسہ ہے. جسے دیکھ لیجیے, وہ جوان ہے یا بوڑھا ہو چکا ہے, ہر ایک میں یہ بات پورے زور کے ساتھ اپنے قدم جما چکی ہے کہ میری عمر بھی لمبی ہو اور میرے پاس دولت, مال, پیسہ فراوانیوں کے ساتھ موجود ہو. اور دین کی حالت کو دیکھا جائے تو وہ ایک ایسی ذیلی چیز بنا لی گئی ہے کہ جس کا ہماری زندگی میں صرف نام کی حد تک
ताल्लुक है, उसके अलावा इसका कोई लेना देना नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्हाकुमुत तकासुर, जो रिश्ते असल और नस्ल के साथ जुड़े थे, इस असल को अगर आप रब्बर जुल जलाल के साथ जोड़ने और नस्ल का जो ताल्लुक है वो वालिदैन और दीगर रिश्तेदारों में ले आइए, तब भी अल्हाकुमुत तकासुर, इंसान को कसरत के लालच ने गाफिल कर दिया है, इतना गाफिल हो चुका है हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, इसके पैर कब्र में लटक रहे हैं। हम कहते हैं जिसके बाल सफेद आ गए, जिसने उम्र का लंबा हिस्सा गुजार लिया, बस वही कब्र में पांव लटकाए बैठा है। मेरा भाई मौत इंसान के बड़ी करीब है। वमा युदरीक लअल्लस्साअ तकूनु करीबा, आपको क्या खबर कि आपकी कयामत आपके ऐन सर पर आ चुकी हो। हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तुमने कब्रों की ज़ियारत भी की, कब्रों को देखा भी, अपने हाथों से मुर्दे दफन किए, कंधा दिया, गुसल दिया, जनाजों के अंदर शिरकतें की, हर चीज को तुमने अपनी आंखों से देखा, लेकिन फिर भी अगर समझ ना आए, इंसान फिर भी आगे से आगे बढ़ने की तैयारियां करता रहे, ख्वाहिशात का मूज और घोड़ा, ये एक से एक बढ़कर ख्वाहिश, एक पूरी होगी एक के बाद दूसरी की तकमील और दूसरी के बाद तीसरी के पीछे, लौकान लिबन आदम वादियान मिन ज़हबिन लबतगा सालिसन, अगर आदम के बेटे को सोने की दो वादियां भी रब्बे ज़ुल जलाल अता कर दे तो ये तीसरी की तमन्ना करता है, तीसरी को तलाश करेगा। अगर ये इंसान कब्र को देखने के बाद भी बाज नहीं आता, और कब्र नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है इन्नल कब्र अव्वलु मनाज़िलिल आखिरा, जो कब्र है ये आखिरत की सीढ़ियों में से पहली सीढ़ी है, जो यहां पर कामयाब है वो आगे भी कामयाब है, और अगर मामला इसके बराक्स है तो चलती सांसों तक मेरा भाई मौका है अपनी इसलाह करने का, वगरना फिर मामला आगे बड़े गंभीर हैं। फरमाया हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तुमने कब्रों के मुंह भी देख लिए, लेकिन जब इंसान बाज नहीं आया, अपनी मंसूबा बंदियां करता रहा, तो अल्लाह ने फरमाया कल्ला, हरगिज नहीं, ए इंसान जो तू सोचता है वैसा नहीं होगा। ये कल्ला का लफ्ज कुरान में जहां आता है इंसानी सोच की नफी के लिए आता है, कि इंसान जो सोचता है, जो करना चाहता है, जो इसकी ख्वाहिश है, जरूरी नहीं कि हर ख्वाहिश अपने कमाल को भी पहुंचे, जरूरी नहीं कि हर जवाल को उरूज भी मिले, कल्ला हरगिज नहीं, जो तुमने सोचा है वैसा नहीं होने वाला। एक वक्त तक होता है सनस्तदरिजुहुम मिन हैथु ला यालमून, इंसान को एक वक्त तक ढील मिलती है, मोहलत मिलती है कि कर ले जो तू कर सकता है, आखिर कितना करेगा, हत्ता के इंसान ये कहता है अहलकतु माल लुबादा, मैंने ढेरों ढेर माल खर्च कर दिया, अय्याशियों में उड़ा दिया है। कल्ला हरगिज नहीं, जो तुम सोचते हो, जो तुम्हारी मंसूबा बंदी है, हदीस में आता है कि इंसान को चारों तरफ से मौत ने घेर कर रखा हुआ है, और चारों तरफ से मौत के घेरे के साथ दरमियान में एक लंबी लकीर निकलती है, जो इंसान की आरजुएं हैं, इंसान की ख्वाहिशात हैं, ये चारों तरफ से मुरब्बा शक्ल में से इसको क्रॉस करती हुई लंबी लकीर, इंसान की ख्वाहिशात इतनी ज्यादा हैं कि अपनी जिंदगी से भी आगे की प्लानिंग करता है, और इसे नहीं पता कि इसकी मौत का वक्त इसकी ख्वाहिशात के तकमील से पहले ही आ पहुंचा है। और जब नस्ल को देखा जाए तो इसी कल्ला की तफसीर में अल्लाह ताला फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, ए वो लोगों जो ईमान के दावेदार हो, जो कहते हो कि हम ईमान वाले हैं, हमारा अल्लाह पर यकीन, अल्लाह पर भरोसा, उसी पर तवक्कुल, उसी की इताअत, उसी की बात मानना, उसी की जो है वो हुक्मों के ऊपर हम चलते हैं, उसी के नबियों की हम इताअत करते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनु, अपने दावे को देखो और फिर अपने अमल को देखो, ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम, तुम्हारे माल और तुम्हारी औलादें कहीं ऐसी ना निकल आए कि माल तुम्हारी जेब में आए और तुम अल्लाह को भूल जाओ। अल्लाह खूबसूरत औलाद दे दे और औलाद तुम्हारी जो है वो तुम्हें, तुम्हारी आंखें ठंडी कर रही हो,
तुम्हें देखकर खुशी हो रही हो। ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह, ये ना हो कि तुम्हारी औलादें और तुम्हारी दुकानदारियां, तुम्हारी तिजारतें, तुम्हारी सलाहियतें, तुम्हारी खूबियां ये तुम्हें अल्लाह से गाफिल कर डाले। मत भागो उस दुनिया के पीछे जो जलील कर देने वाली है। इन तत्रुक यलहस औ तत्रुक यलहस, अगर इंसान को ये दुनिया मिल जाए या ना मिले, दोनों सूरतों में अल्लाह ने इसकी मिसाल जो दुनिया के पीछे भागता है एक कुत्ते की मिसाल के साथ उसको तशबीह दी है कि किसी चीज के पीछे भागता है, उसे दबोच लेता है तो अपनी टांगों में लेकर हांप ही रहा होता है, और अगर चीज इसकी दस्तरस से निकल जाए तब भी हांपता ही नजर आता है। फरमाया कहीं ये तुम्हारे माल और तुम्हारी औलादें तुम्हें अल्लाह से गाफिल ना कर दें, अल्लाह की याद तुम्हारे दिलों से निकालने का सबब ना बन जाए, और जो चीज मेरा भाई आपको अल्लाह से दूर करने का सबब बन जाए, समझ जाए कि वो आपके लिए फितना है। बादिरु बिल आमाल फितनन का कितअ लैलिल मुज़लिम, लोगों नेक कामों में जल्दी करो, फितने रात के अंधेरे की तरह आ रहे हैं, अंधे फितने, इंसान को पता भी नहीं और वो इस फितने में घुटनों डूबा हुआ होता है, उसे इलम ही नहीं होता कि कब उसकी बीवी, कब उसका माल, कब उसके आमाल, कब उसकी औलाद, कब उसकी तिजारत उसके पांव की बेड़ी बन चुकी होती है, उसकी ख्वाहिशात का मुंह जोर घोड़ा कभी उसे औरतों की तरफ चलाता है, कभी बेटों की मोहब्बत में, कभी प्रॉपर्टी की मोहब्बत में, कभी सोने चांदी की मोहब्बत में, और कभी किसी शय की मोहब्बत में। अल्लाह ताला फरमाते हैं ज़ालिका मताउल हयात दुनिया, लोगों ये दुनिया की जिंदगी का सामान है, ये दुनिया की चीजें हैं, फालनी चीजें हैं। बल तुसिरून अल हयात दुनिया, लेकिन फिर भी जब तुम्हारी तरजीहात दुनिया के ऊपर हो तो सुनो के कल्ला सौफ तअलमून, अन करीब तुम जान लोगे। सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून, रब तुम्हें फिर कहता है कि तुम जान लोगे, जो तुम चाहते हो वैसा नहीं होगा। कल्ला लौ तअलमून इल्म अल यकीन, काश के दुनिया में यकीन कर लेते, काश में दुनिया में सीख कर अल्लाह रब्बुल आलमीन की वहदानियत पर और उसकी दी हुई हिदायत के ऊपर तुम जम जाते। लतरावुन्नल जहीम, तुम भड़कती हुई आग को देखोगे। सुम्मा लतरावुन्नहा आइनल यकीन, फिर तुम आंखों से देखोगे तो यकीन करोगे। सुम्मा लतुसअलुन्न यौमा इज़िन अनिन नईम, जब ऐसा हो जाएगा कि भड़कती हुई आग को देखकर तुम्हें पता लगेगा कि हाँ यही वो आग है जो गुनहगारों के लिए रब ने तैयार की है, फिर एक एक चीज के बारे में तुमसे सवाल होगा। अल्लाह हम बचना चाहते हैं, हमें बचाने का कोई रास्ता कोई तरीका है अल्लाह हमें बता दे। अल्लाह फरमाते हैं वल असर, कसम है हमें जमाने की, कसम है हमें वक्त की, कसम है तारीख इंसानी की, कसम है हमें मोहम्मद रसूलुल्लाह के अहद नबुवत की, और कसम है हमें चढ़ते हुए सूरज की, और कसम है असर से लेकर मगरिब तक के दरमियानी वक्त की। इन्नल इंसान लफी खुसर, हर इंसान खसारे में है। उधर अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर तुम्हारी माल और तुम्हारी औलादें तुम्हें अल्लाह से गाफिल कर दें, वमन यफअल ज़ालिका फ़ौलाइका हुमुल खासिरून, जिस बंदे ने ऐसा किया कि उसकी माल उसका औलाद उसकी औलाद उसे अल्लाह से दूर करने का सबब बन गई, तो याद रखो यही बंदा सबसे बड़ा नुकसान उठाने वाला है। मेरा भाई इंसान दुनिया में जिससे भी ज्यादती करे, जिस बंदे से भी ज्यादती करे, बुरा भला करे, जुलम करे उसके साथ, हर वक्त जब भी वो कर रहा होता है, जब भी वो इस गुनाह के अंदर पड़ा हुआ होता है, वो दूसरों के साथ ज्यादती करे दुनिया की किसी भी शय के साथ, उसके दिल के किसी ना किसी कोने में उसका जमीर उसे आवाज जरूर देता है कि भाई तो यहां ज्यादती कर रहा है। कहीं ना कहीं उसको ये एक हल्की सी लकीर, हल्की सी एक नोक चुभ रही होती है कि यहां पर तो गलत है। उम्मत का फिरौन अबू जहल, उसने भी इस बात का एतराफ किया था कि हाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं, बस वो जो दीन लेकर आए हैं वो अमीर गरीब को बराबर कर देता है, इसलिए हम नहीं मानते। दिल में कसक जरूर रह जाती है, लेकिन एक वाहिद इंसान जब अपने साथ ज्यादती कर रहा होता है तो इसको नहीं पता लगता। सबके साथ ज्यादती करे, इसके दिल में कोई ना कोई ख्याल जरूर होता है,
लेकिन जब ये अपने साथ बुरा कर रहा होता है, कुल इन्नल खासिरीन अल्लज़ीना खसिरू अनफुसहुम व अहलीहिम यौमल क़ियामा, कल क़यामत वाले दिन सबसे बड़ा खसारा उठाने वाले वो लोग होंगे जिन्होंने अपने साथ ज़ियातियां की। ये जान, ये जिस्म, ये मेरा और आपका नहीं है, ये अल्लाह ने मुझे और आपको दिया है, ये हमारे पास एक अमानत है। इन्ना अरदनल अमानत अलस समावाति वल अर्दि वल जिबाल फअबैना अन यहमिलनहा व अशफक़ना मिनहा व हमलहा इंसान। अल्लाह फरमाते हैं अमानत एक ऐसी चीज कि हमने मजबूत और ऊंचे आसमानों के ऊपर इसको पेश किया, आसमानों ने माजरत कर ली। ऐ अल्लाह हमें इतनी सख्त नहीं कि हम अमानत उठा सकें, हमने मजबूत जमीनों के ऊपर इसको पेश किया, जमीनों ने भी इनकार किया, पहाड़ भी कह गए कि अल्लाह हम इसको नहीं उठा सकते, और इंसान ने हंसी खुशी इस अमानत को अपने कंधों पर उठा लिया। इन्नहु काना ज़लूमन जहूला, इंसान को नहीं पता कि इसने ला इल्मी में कितना बड़ा बोझ अपने कंधों पे ले लिया है, इसे खबर नहीं है। और जब बोझ ले ही लिया है तो मालिक ने आसानियां की हैं, वो एक के बदले दस और दस को सत्तर और सत्तर को सात सौ करके अता करता है। और अगर फिर भी इंसान ना समझे तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फिर सारी इंसानियत खसारे में बचेगा सिर्फ वही जो रब पे ईमान लाने वाला है। इल्लल्लज़ीना आमनू, सवाए वो लोग जो ईमान ले आए। और ईमान सिर्फ ईमान मुजमल और ईमान मुफस्सल की जो है वो अपनी जुबान से अदायगी कर लेना, इसको कह लेना काफी नहीं है। जुबान से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल, सिर्फ जुबान से कहना काफी नहीं है, अपने दिल से इसको तस्लीम कर लेना और अपने आमाल से इसका इजहार करना, दरअसल ये ईमान है। और ईमान एक ऐसी चीज है, इसका बीज आप दिल की जमीन में जितना गहरा दफन करेंगे, अल्लाह की कसम उतनी मजबूती से इस ईमान का बूटा जो आपके दिल में लगेगा वो इस्लाम की शक्ल में बाहर निकलेगा, आप उतनी अल्लाह की इताअत करेंगे। और यही चीज आमिलुस सालिहात को लेकर आती है। और जब इंसान नेक आमाल के ऊपर साबित कदम हो जाता है, वतवासौ बिलहक, तो तीसरा काम इसका यह है कि दुनिया जहान के अंदर अल्लाह ताला के दीन का पैगाम पहुंचाए, लोगों को हक बात की वसीयत करे। और हम फिर अपनी पहली बात की तरफ लौटते हैं, हक बात में जब असल और नस्ल के साथ इंसान के ताल्लुकात आते हैं तो बुनियादी रिश्तों में एक तो है रब के साथ रिश्ता, और दूसरी तरफ जो इंसान के इंसानों के साथ रिश्ते हैं उसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है, ला यदखुलुल जन्नत कातियुन, किसी भी ऐसे शख्स को जन्नत की एंट्री नहीं मिलेगी जो अपनी रिश्तेदारी को खत्म करता है, तोड़ देता है। और वो लोग बड़ा खसारा उठाने वाले हैं। कुरान कहता है अल्लज़ीना यनकुज़ूना अहदल्लाह, वो लोग जिन्होंने अल्लाह के किए हुए अहदों को तोड़ा, وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَل, और उस रिश्तेदारी को खत्म किया लड़ाई झगड़ों के साथ इख्तिलाफात की बुनियाद पर, तजलील करके दूसरों को बुरा भला कहकर उन्होंने रिश्तों को खत्म किया जिन रिश्तों को जोड़ने का रब ने हुक्म दिया था। याद रखो कि यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। कुरान इन्नल इंसान लफी खुसर की तफसीर पूरी जगह पर फैला फैला कर बयान करता कि खुसर है क्या, खसारा किसे कहते हैं। और जब ये रिश्तेदारी की बात आती है तो फिर मेरा भाई हर वो मुस्लिम जिसने कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह कहा है और मेरी जान पहचान के बंदों में वो शामिल है, अगर मैं उसको नहीं बुलाता, उसके साथ कता ताल्लुकी करता हूं किसी इख्तिलाफ की बिना पर या अपना कोई मतलब ना पूरा होने की बिना पर, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है ला यहिल्लु लिमुस्लिमिन अन यहजुरा अखाहु फौका सलासा लयालिन, किसी मुसलमान के लिए जायज नहीं कि वो अपने किसी मुसलमान भाई से तीन दिन तक नाराज रहे, हलाल नहीं है उसके लिए। और जब वो दोनों आपस में मिलते हैं, हदीस में आता है फयुरिदु हादा वयुरिदु हादा, एक अपना मुंह उधर फेर लेता है और दूसरा नफरत से अपना मुंह उधर फेर लेता है। वखैरुहुम अल्लज़ी यबदाउ बिस्सलाम, दोनों में से खैर वाला बेहतरीन वो है जो आगे बढ़कर सलाम से इब्तिदा करके सुलह कर लेता है। और दूसरी तरफ अल्लाह के रसूल का फरमान है मन अहब्बा अन युबसत लहू फी रिज़्क़िही व असरिही फलयसिल रहिमहू, जिसे ख्वाहिश है जिसे पसंद है कि उसके रिजक में और उसकी उम्र में इजाफे कर दिए जाएं,
वो अपनी रिश्तेदारी को जोड़ने वाला बने। सोमवार और जुमेरात का दिन अल्लाह ताला के हाँ बंदे के आमाल पेश किए जाते हैं। फयगफिरुल्लाहु लिकुल्लि अब्दिन, अल्लाह हर बंदे को माफ कर देते हैं सवाए दो लोगों के, एक वो जो अल्लाह के साथ शिर्क करता है, जो अल्लाह ताला की वहदानियत में, उलूहियत में, रुबूबियत में, अस्मा व सिफात में किसी और को लेकर आता है, और दूसरे वो दो भाई जो आपस में लड़े हुए हैं और सुलह नहीं कर रहे। अल्लाह इनको जन्नत के दरवाजे पर खड़ा कर देते हैं, जब तक सुलह नहीं करते बाहर ही रहेंगे, सुलह कर लेंगे तो जन्नत में दाखिल कर दिए जाएंगे। और इस बाब के अंदर, इस चैप्टर के अंदर, इस मौजू पर जो सबसे खतरनाक रिवायत है वो सही बुखारी की रिवायत, ला यदखुलुल जन्नत कातियुन, जो रिश्तेदारी को तोड़ता है वो जन्नत में नहीं जा सकता। और ये कोई छोटी बात नहीं है। तवासौ बिल हक, एक दूसरे को हक बात की तलकीन करना, एक दूसरे को हक बात के ऊपर लेकर आना, इंसानों में गलतियां हो जाती हैं, एक दूसरे के साथ इंसान ज्यादती कर बैठता है ला इल्मी की वजह से, गुस्से की बिना पर ऐसा हो जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तीन बातें ऐसी हैं जिन पर मैं अल्लाह की कसम उठाता हूं, उनमें से एक बात यह है कि किसी को माफ कर देने से, दरगुजर कर देने से बंदे की इज्जत कम नहीं होती। इस बात पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसम उठाते हैं। ये वही हदीस है जिसमें अल्लाह के रसूल का फरमान है कि सदका करने से माल कम नहीं होता, और दूसरा अमल अल्लाह के रसूल ने बताया कि किसी को माफ कर देने से बंदे की इज्जत कम नहीं होती। और इसका दूसरा माना अहले इल्म ये करते हैं कि माफी मांग लेने से भी बंदे की इज्जत कम नहीं होती। मन तवाज़ा लिल्लाहि रफ़अहु अल्लाह, जो अल्लाह के लिए आजजी इख्तियार करते हैं अल्लाह ताला उसको बुलंदियां अता करते हैं। सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज खलीफा थे, और एक बंदे के साथ बैठकर मेहमान उनके घर आया हुआ था, गुफ्तगू कर रहे थे तो चिराग बुझाने की जरूरत पेश आई। उन्होंने चिराग बुझाना चाहा तो मेहमान कहने लगा आप खादिम को आवाज दे लें, लेकिन सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज खुद ही उठे, चिराग बुझा दिया और बैठा और कहने लगे चिराग बुझाने से पहले भी मैं उमर था और चिराग बुझाने के बाद भी मैं उमर ही हूं, मेरी शान के अंदर कोई फर्क नहीं आया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आकर कहा गया कि आप मुजम्मम हैं, आप मोहम्मद नहीं हैं। मुजम्मम एक गाली है अरबी जुबान के अंदर। आपको कहा गया, लोगों ने कहा कि अल्लाह के रसूल लोग आपको मुजम्मम कह रहे हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया वो किसी मुजम्मम को कह रहे हैं, अल्लाह ने मुझे तो मोहम्मद बनाया है। बंदा अपने दिल को वुसत दे, तवासौ बिल हक, अगर आप इस दीन के मानने वाले हैं, इस पर चल रहे हैं तो अपने दिल को खुला कीजिए, दिल के अंदर वुसत लेकर आइए। अल्लाह की कसम यहां ऐसे ऐसे लोगों से भी टाकरा करना पड़ता है जो घर में घुसकर गालियां देते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को घर में आकर कहा गया था अस्सलामु अलैकुम, आप पर जो है वो मौत आ जाए। इस तरह की बातें बर्दाश्त, अलम नशरह लका सदरक, अपने दिल के अंदर बर्दाश्त, सीने को इतना कवि कर लीजिए, जैसे सहाबाए किराम कहते हैं कि हमारे ऊपर बड़ी बड़ी मुसीबतें आई लेकिन बर्दाश्त किया सिर्फ एक अल्लाह की खातिर। व तवासौ बिसब्र, और कामयाबी का आखिरी जीना यह है कि इंसान सब्र का मुजाहरा करे लोगों की बातों पर, फिर इंसान कामयाब है। और इसके बरक्स अगर इंसान खसारे के सौदे करता है, कसरत के लालच में दुनिया के पीछे भाग रहा है, सैयदना अली रज़ियल्लाहु अन्हु का कौल है सही बुखारी में, इरतहलति दुनिया मुदबिरा, लोगों दुनिया उल्टे पांव भाग रही है, दुनिया उल्टे पांव भाग रही है और आखिरत आगे आने वाले बढ़ती चली आ रही है, दुनिया भागती जा रही है और आखिरत बढ़ती आ रही है। लोगों तुम दुनिया के बेटे मत बनो, आखिरत के बेटे बन जाओ, आखिरत की तरफ अपना रुख कर लो। इसको मिसाल से समझ लीजिए, इंसान दरमियान में है और इसका रुख अगर दुनिया की तरफ है तो दुनिया इसके आगे आगे है और आखिरत इसके पीछे पीछे है, और अगर इसका रुख आखिरत की तरफ मुड़ जाए, तिर्मिज़ी में आता है नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं मन कानति दुनिया हम्माहु, जो अपनी जिंदगी का नुक्ता नजर, अपनी मंजिल दुनिया को मुतायन कर लेता है, अल्लाह ताला उसके कामों को बखेर कर रख देते हैं, इतना मसरूफ कर देते हैं कि उसे अल्लाह की तरफ आने का टाइम नहीं मिलता।
उसकी आंखों के दरमियान फकीरी रख दी जाती है और उसको दुनिया की सारी मेहनत और कोशिश के बाद सिर्फ दुनिया में से उतना हिस्सा मिलता है जितना अल्लाह ने उसके मुकद्दर में लिखा हुआ है बस। और अगर कोई आखिरत को अपना मतमय नजर बना ले, कोई आखिरत का तलबगार बन जाए, अल्लाह ताला उसके कामों को समेट देते हैं। इंशाल्लाह हम अपनी अगली मुलाकात में पढ़ेंगे कि आने वाले वक्त के अंदर अल्लाह ताला वक्त में बरकत कैसे डालता है, थोड़े वक्त में इंसान के ज्यादा काम कैसे निमट सकते हैं। अल्लाह ताला इस बंदे के कामों को समेट देते हैं, इसके दिल के अंदर से अल्लाह बुगज, कीना, कमीनगी, हसद, अल्लाह सारी गंदी चीजों को निकाल देते हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जन्नत में सुदूकुल कल्ब दाखिल होंगे। लोगों ने कहा अल्लाह के रसूल सुदूकुल कल्ब कौन है? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कुल्लु तकीयिन व नकीयिन, हर वो बंदा जो मुत्तकी है और दिल का साफ है। दिल का साफ बुगज, हसद, कीना और कमीनगी से बिलखसूस। और अल्लाह ताला उसके लिए दुनिया को ऐसा कर देते हैं कि दुनिया इसके पाँव में जलील करके रख दी जाती है और ये बंदा आखिरत का तलबगार होता है। मन कान युरीद हर्सल आखिरा नज़िद लहू फी हर्सी व मन कान युरीद हर्सद दुनिया नुती ही मिनहा व मा लहू फिल आखिरत मिन नसीब, जो दुनिया की खेती चाहता है उसे दुनिया की खेती मिलती है, आखिरत में उसका कोई हिस्सा नहीं। और जो आखिरत का तलबगार है हम उसकी आखिरत को उसके लिए बेहतरीन कर देते हैं। लोगों में दो तरह के लोग हैं, एक वो जो अल्लाह से कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, ऐ अल्लाह हमें दुनिया अच्छी अता कर दे, व मा लहू फिल आखिरत मिन खलाक, ऐसे लोगों का आखिरत में कोई हिस्सा नहीं। और कुछ ऐसे हैं जो कहते हैं रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना व किना अज़ाबन नार, ऐ अल्लाह दुनिया भी अच्छी हो, आखिरत भी तेरे नाम के साथ तेरी रहमत के साथ बेहतरीन हो जाए और जहन्नम से हम बच जाएं। उलाइका लहुम नसीबुम मिम्मा कसबू, यही वो लोग हैं जिन्होंने अपनी नेकियों का हिस्सा कमा लिया। अल्लाह ताला हमारी इसलाह फरमाए, हमारे दिलों को अपनी इताअत के ऊपर साबित कदमी अता फरमाए। वमा तौफीक इल्ला बिल्लाह।